आज हम आपको एक से एक बढ़िया टूल दिखा रहे हैं। ये देखिए कैसे अगर डंडी बनानी हो तो ये देखिए इसमें आगे लगा के, और अब देखिए ये देखिए बिल्कुल लकड़ी को साफ़ कर दिया जाता है। ऐसे मोड़ देंगे तो ये वाली कटिंग हो जाती है। तो इसमें हम तरह तरह के आज आपको टूल दिखा रहे हैं, हम कैसे कैसे काम कर सकते हैं और कैसे कैसे कलाकारियाँ होती है। ये देखिए लकड़ी में एक से एक बढ़कर कलाकारियाँ हैं। ये देखिए आप देख सकते हैं, ये देखिए किस तरह से गोला आकार दिया जा रहा है लकड़ी को। ये फट्टी को बिल्कुल साफ रोंदा 1 मिनट में लग जाता है। ये देखिए 1 मिनट क्या 1 सेकंड। ये देखिए अब ये कलाकारी देखिए, ये बहुत बड़ी कलाकारी है। ये देख, ये गोलाई दी जा रही है चारों तरफ से।